भक्तों, रामचरितमानस किष्किंधा कांड का अगला भाग आपको चौपाई के साथ साथ उसका अर्थ भी बताऊंगा। इसको ध्यानपूर्वक सुने और इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। सुनिए। लक्ष्मण तुम बुलाए, लक्ष्मण तुरंत बुलाए, पुरजन विप्र समान, राज दिना सुग्रीव कहो, अंगद कहो जुगराज। लक्ष्मण जी ने तुरंत ही सब नगर वासियों को और ब्राह्मणों के समाज को बुला लिया और उनके सामने सुग्रीव को राज्य और अंगद को युवराज पद दिया। ओ राम समाहित जग माही, गुरुपीतो मातो बंधो प्रभु नाही, सुरई नर मुनि सबगे रीति, स्वार्थ लागे करई सब प्रीति। हे पार्वती, जगत में श्री राम जी के समान हित करने वाला गुरु, पिता, माता, बंधु और स्वामी कोई नहीं है। देवता, मनुष्य और मुनि सबकी यह रीति है कि स्वार्थ के लिए ही सब प्रीति करते हैं। बाले त्रास व्याकुल दिन राति, ताना बाहो बनई सीता जर जाती, सहे सगरीव के नहा कबीराऊं, अधिग्रह बाल रघुवीर सुहाऊं। जो सुग्रीव दिन रात बाली के भय से व्याकुल रहता था, जिसके शरीर में बहुत से घाव हो गए थे और जिसकी छाती चिंता की मारी जला करती थी, उसी सुग्रीव को उन्होंने वानरों का राजा बना दिया। श्री रामचंद्र जी का स्वभाव अत्यंत ही कृपालु है। जानता असै प्रभु परिहरहि, काहे नाम विपद जाल नर बरहि, पुनि सुग्रीवहि लिनह बुलाई, बहु प्रकार निर्वनीति सिखाई। जो लोग जानते हुए भी ऐसे प्रभु को त्याग देते हैं, वे क्यों न विपत्ति के जाल में फंसे। फिर श्री रामचंद्र ने सुग्रीव को बुला लिया और बहुत प्रकार से उन्हें राजनीति की शिक्षा दी। कहा प्रभु सुनो सुग्रीव हरीशा, पूरन जाओ दस चार हरीशा, गत ग्रीष्म वर्षा ऋतु आई, रही निकट सेल पर छाई। फिर प्रभु ने कहा, हे वानरपति सुग्रीव, सुनो, मैं 14 वर्ष तक गांव बस्ती में नहीं जाऊंगा। ग्रीष्म ऋतु बीतकर वर्षा ऋतु आ गई, अतः मैं यहाँ पास ही पर्वत पर टिक रहूंगा। अंगत सहित करहु तुम राजू, संतत हृदय धरे हो मम काजू, जब सुग्रीव भवन बिरियाई, रामू पर बरसन गिरि पर सोई। तुम मंगल सहित राज्य करो, मेरे काम का हृदय में सदा ध्यान रखना। तदंतर जब सुग्रीव जी घर लौट आए, तब श्री राम जी परवेक्षण पर्वत पर जा टिके। परतमहि देवनगिरि कहा,
राघव रुचि बनाई, राम कृपा निज कछ दिनों, वास करे गए आई। देवताओं ने पहले से ही उस पर्वत की एक गुफा को सुंदर बना सजा रखा था। उन्होंने सोच रखा था कि कृपा के खान श्री राम जी कुछ दिन यहाँ आकर निवास करें। सुंदर बनई कुसुमित अति शोभा, गुजत मधुपै निगर मधुलोभा, कंद मूल फल पात्र आए, भय बहुत जब ते प्रभु आए। सुंदर वन फूला हुआ अत्यंत सुशोभित है, मधु के लोभ से भौरू के समूह गुंजार कर रहे हैं। जब से प्रभु आए तब से वन में सुंदर कंद मूल फल और पत्तों की बहुतायत हो गई। देखे मन हर्ष लयनुपा, रहे अनुज सहित सुरभूपा, मधुकर खग मृग तनु धरि देवा, करय सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा। मनोहर और अनुपम पर्वत को देखकर देवताओं के सम्राट श्री राम जी छोटे भाई सहित वहां रह गए। देवता, सिद्ध और मुनि भौरों, पक्षियों और पशुओं के शरीर धारण करके प्रभु की सेवा करने लगे। मंगल रूप भाया वन तब दे, के नहाने वाला रमापति जबते, फटिक शीलावती शुभ्र सुहाई, सुकैया सिन दो भाई। जब से रमापति श्री राम जी ने वहां निवास किया तब से वन मंगल स्वरूप हो गया। सुंदर स्फटिक मणि की एक अत्यंत उज्जवल शिला है, उस पर दोनों भाई सुखपूर्वक विराजमान है। कहत अनुजय सनक दाने का, भागते बिरदे निर्भय देवीगा, वर्षा काल में गए नभ छाए, घर जत लागत परम सुहाए। श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी से भक्ति, वैराग्य, राजनीति और ज्ञान की अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहाने लगते हैं। लक्ष्मण देखो मूर्गनो नाचत वारिद पेखी, ग्रहे बिरति रथ हर्ष जसो, विष्णु भगत कहो देखी। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण देखो, मोरू के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं। जैसे वैराग्य में अनुरक्त ग्रस्त किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घमंडई नभय गरजत घरा, पीर्याही न डर पद मन मोरा, दोमिन दमक रोल घन माही, खल के व्रेदे जधा धीर नाही। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। पीरिया सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। वरसाहे जलद भूमि निराए, जधा नहीं बोध में जा पाए, बुद्ध गात सोई गिर गसे, कल के बचन संदेश
जैसे बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतरकर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नर्म हो जाते हैं, बोध की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। चूद्रई नदी भरे चले दुराई, जय धारा धन घलाई तराई, भूमि परत भाव ढावर पानी, जान जीव माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर किनारों को तोड़ाती हुई चली, जैसे थोड़े धन से भी दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गदला हो गया है, जैसे शुद्ध जीव की माया लिपट गई हो। सामेटे सामेटे जल भराई दुलावा, जिमे सदगन साजन भैया, सूरी तो जल जल निधि हो जाई, आइया चल दिसे जीव हरि पाई। जल एकत्रित होकर तालाबों में भर रहा है, जैसे सद्गुण एक एक कर सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है, जैसे जीव श्री हरि को पाकर अचल आवागमन से मुक्त हो जाता है। हरति भूमि तिरन सकलो, समुझ बरई नहीं पंथ, जिमे पाखंड बाधते गुप्त होई सदग्रंथ। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है, जैसे रास्ते समझ नहीं पड़ते, जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ गुप्त लुप्त हो जाते हैं। दातुर जाने चौदे सासहाई, वेद पढ़ाए जन बटो समुदाय, नव पलवई भय बिट पयने का, साधक मन जस मिले विवेका। चारों दिशाओं में मेढकों की ध्वनि ऐसी सुहानी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्षों में नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो गए हैं, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। आर कई जवार से पात बिन भयहूँ, जहाँ सहस राजा खल उधम गयऊँ, खोजत कतहूँ मिलहि नहीं धुरी, करहि क्रोध जिमें धर्महि धुरी। मदार और जवासा बिना पत्ते के हो गए, उनके पत्ते झड़ गए, जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा, उनकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अतः क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। सहसे संपन्न सहामहि कैसी, उपकार के संपत्ति जैसी, निशित मघन खगुत विराजो, जन दामिन कर मिलो समाज। अन्न से युक्त लहलाती हुई खेती से हरी भरी पृथ्वी कैसे सुशोभित हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति। रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दंभियों का समाज आ जुटा हो।
महावृष्टि चली फूटे कियारी, जी में सुतंत्र भई बिगड़ई नारी। कृषि निरावय चतुर किसाना, जिमें बोधय तजहि मद मान। भारी वर्षा से खेती की क्यारियां टूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं। वैसे विद्वान लोग मोह मद और मान का त्याग कर देते हैं। देखियो तै चक्र वाक खगनाई, कालाए पाए जिमें धर्म पराई। ऊसर बरसहि नहीं नहीं जावा, जिमें हरे जन हिय उपजन काम। चक्रवा पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाते हैं। उसर में वर्षा होती है, पर वहां घास तक नहीं उगती। जैसे हरिभक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंत सकुलमय राजा, पर जा बारज में बायर राजा। जो रहे पथ कथ किनान, जिमें जय गण उपज ज्ञान। पृथ्वी अनेक तरह से जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे सुराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहां तहां अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर विषय की ओर जाना छोड़ देती हैं। कहबहूँ परवल बहु मारत, जातो मेघ बिलाही। जिमें कबूत के उपजे कुलो, सधर्म नशाई। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहां तहां गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म श्रेष्ठ आचरण नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस महो निमिड़तमो, कबहु परगट पतन। बिन सहे उपजय ज्ञान जिमें, पाए कुसंग सुसंग। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है, और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है, और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, लाते मन देखो परम सुहाई। फूले कासे सकल महिषाई, जनवर सागे तय बरगट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण, देखो वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूले हुए काश से सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु ने काश रूपी सफेद बालू के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। ओ देतय आगा इस्तय बद जल सुषा, जिमें लवाए ससाय संतोषा। सरितो सर निर्वल जल सोहा, संत हृदय दशगत मद मोहा। अगस्त जी गई, अगस्त नहीं, अगस्त के तारे ने अगस्त के तारे ने उदय होकर मार्ग के जल को सोख लिया। जैसे संतोष
लोभ को सोख लेता है। नदियां और तारों का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहा है जैसे मंद और मोह से रहित संतों का हृदय। सियावर रामचंद्र की जय, बोल पवन सुत हनुमान की जय। बोल कृष्ण लाल साची।